दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके ही चैनल सोशल विकूप। महत्वपूर्ण खबर आप लोग को देना चाहेंगे और ये खबर निकल के आ रही है ईपीएस 95 पेंशनर से, जिनका कि आप सभी को पता है कि 7/12/2019 को दिल्ली में रास्ता रोको आंदोलन है। आंदोलन में सहभागी होने का एक छोटा सा प्रयास है और सभी वृद्ध पेंशनर्स को विनती कि ज़्यादा संख्या में सहभागी बने, अभी नहीं तो कभी नहीं। तो आप लोग को बता दें कि जो है टिकट ईपीएस 95 पेंशनर्स 6 तारीख को शाम को वहाँ पर जो है उपस्थित हो जाएंगे दिल्ली में, और 7 तारीख को जो है रास्ता रोको आंदोलन कार्यक्रम किया जाएगा। आपको बता दें कि आप देख सकते हैं, मैं आपको पिक्चर्स भी दिखाऊंगा। जो पेंशनर्स हैं वो अपनी टिकट जो है बुक करना शुरू कर चुके हैं, तो आइए देखते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जो पेंशनर्स हैं वो अपनी टिकट जो है वो बुक कराना शुरू कर दिए हैं। ईपीएस 95 पेंशनर्स, ये आप देख सकते हैं। और ये आप देखिए कि S5 में जैसे देख सकते हैं 74, 73, 75, 69, 76 ये उम्र है, आपको बता दें कि, और ये सीट्स जो है कंफर्म हो चुकी है। ये बड़ी संख्या में जो है पेंशनर्स यहाँ उपस्थित होने वाले हैं, जिसकी वजह से पहले ही टिकट जो है कंफर्म की जा रही है दिल्ली आने के लिए। आप लोग को बता दें कि जितने जल्दी हो सके अगर आप लोग भी जाना चाहते हैं तो टिकट कंफर्म करा लीजिए, क्योंकि दिसंबर के समय में टिकट मिलना हो सकता है मुश्किल हो जाए, या फिर अगर आप कुछ दिन बाद लेते हैं तो वो टिकट जो है आपको कंफर्म ना मिले, वेटिंग मिल सकती है। इस वजह से अगर आप दिल्ली पहुंचना चाहते हैं और 7 दिसंबर के जो है कार्यक्रम में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो आप ज़रूर जो है टिकट कंफर्म करा लीजिए, जिससे कि आप 6 सितंबर को शाम को दिल्ली पहुंच सके और 7 जो है दिसंबर को वहां पर आपका कार्यक्रम जो है उसमें पार्टिसिपेट कर सके। और आपको बता दें कि आप देख सकते हैं ये टिकट्स मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ कि जो पेंशनर्स हैं वो पहले से ही तैयारी कर रखे हैं। और आप लोग उसके साथ भी यही निवेदन है कि अगर आपने टिकट नहीं करवाया है तो टिकट जरूर करवा लीजिए, क्योंकि अगर अभी नहीं टिकट करवाएंगे तो उस समय तक आपको या तो वेटिंग मिलेगा टिकट, या तो कंफर्म नहीं मिल पाएगा, जिस वजह से आप लोगों को असुविधा होगी। तो आप सभी जो भी भाई बंधु ईपीएस 95 पेंशनर्स हैं वो आप देख सकते हैं यहाँ पर टिकट जो है बुक हो चुकी है। ईपीएस 95 एनएसी के मेंबर्स जो है यहाँ पर 7 दिसंबर को बड़े पैमाने पे रास्ता रोको आंदोलन को कार्यक्रम को संपन्न किया जाएगा। तो ये आज के लिए एक छोटा सा अपडेट था आप लोगों के साथ दोस्तों साझा करना, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण था और ये एक छोटा इंपॉर्टेंट था। मैं आशा करता हूँ कि ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। आप अपने राय हमें कमेंट में जरूर दीजिएगा, अधिक से अधिक लोगों तक इसको शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, कमेंट करिएगा। और फिर मैं आपसे मिलूंगा किसी नए अपडेट नई जानकारी के साथ अगली वीडियो में। हमें तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।